फैक्ट नंबर 3, बिल्लियों को पानी से बहुत ज्यादा डर लगता है। अगर इनको वाटर दिख जाए तो ये वहाँ से दुम दबाकर भाग जाते हैं। लेकिन हमारी दुनिया में एक बिल्ली ऐसी भी है जिसे पानी से बहुत प्यार है और इसका नाम है फिशिंग कैट। इसका नाम ऐसा इसलिए है क्योंकि सभी बिल्ली की प्रजातियों में ये बिल्ली सबसे अच्छी फिशिंग करती है और ये बिल्ली स्पेशली फिशिंग के लिए ही बनी है। इसके पास लंबी गर्दन है और छोटी पूंछ है। अगर आप इसे पहले नजर में देखोगे तो आपको ये नॉर्मल बिल्लियों की तरह ही लगेगी। ये बिल्ली मछलियों का शिकार करने के लिए घंटे तक बिना हिले डुले ही एक ही पोजीशन में बैठी रहती है और जैसे ही इसे कोई मछली दिख जाती है तो बिना देर किए उसे अपने मुंह से झपट्टा मारकर दबोच लेती है। वैसे आपको बता दें कि ये मछली बस शिकार के लिए ही पानी में नहीं उतरती है, बल्कि इसे पानी में खेलना भी काफी अच्छा